और रात में जैसे ही ट्रेन स्टेशन में रुकी तो पानी लेने के लिए ट्रेन से उतरा। पानी लेते ही ट्रेन बिना हॉर्न दिए खुल गई। लड़के ने जब पीछे पलट कर देखा तो ट्रेन आगे निकल रही थी। जब लड़के ने दौड़कर ट्रेन को पकड़ना चाहा, लेकिन तब तक ट्रेन स्पीड हो चुकी थी। अब ये लड़का पूरी तरह से घबरा गया, क्योंकि इनका सारा सामान ट्रेन पर ही था और रात के लगभग 2 बज रहे थे। अब लड़के को समझ में नहीं आ रहा था कि हम करें तो करें क्या करें। अब लड़के ने जल्दी से स्टेशन मास्टर से अपनी सारी कहानी को बताई और रोने लगे। यह सब